मैं अदरक हूँ, दिखता छोटा हूँ पर अंदर आग हूँ। मैं शांत नहीं हूँ, मैं जगाता हूँ। जहाँ शरीर सुस्त पड़ता है वहाँ मैं आग जला देता हूँ। पाचन को गति देता हूँ, ठंड को बाहर निकालता हूँ। मेरे भीतर की गर्मी दर्द के खिलाफ लड़ती है। मैं दवा नहीं हूँ, मैं शक्ति हूँ। मैं अदरक हूँ, छोटा लेकिन ताकतवर। कद में छोटा हूँ पर काम बड़ा करता हूँ।